नमस्कार दोस्तों। अब सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो मैं अपने बच्चों के कपड़े निकाल रही हूँ। एक एक स्वेटर तो मैंने पहले निकाल दिया था। अब उन्हें धुल दो तो फिर पहनाने के लिए देखो, इसीलिए अब मैं उनके सारे कपड़े निकाल रही हूँ। इसे देखो, ये साथ में लग जाएगी सब सारे काम कराने। अपने कपड़े देख देख के बड़ी खुश हो रही है, मम्मा ये ठीक है, मम्मा ये ठीक है। जो छोटे कपड़े हैं मैं उनको दूसरे बैग में रख के बेड में ही रख दूँगी। इसके कई जोड़े कपड़े छोटे हो गए हैं। अपने शकल भी निकाल ली। पजामी भी इसकी अब छोटी हो गई है। छोटे कपड़े मैंने उसी बैग में रखे थे पहले से और उसी में भर दिए सारे, और इसे बंद करके रख दूँगी बेड में ही। इसे बेड में ही डाल दूँगी। बाद बाकी कपड़े इसने अलमारी में रख लूँगी अपने में। मैं कपड़ों को इसमें पॉलीथीन में भर के रख दे रही हूँ। अभी ये अलमारी में रख लूँगी ऐसे ही। और देखो, ये टोपा पहन पहन के देख रही है, पहना जा रहा है इन्हें में। और बाद बाकी कपड़े करी करके छोटे छोटे कपड़े थे जो सॉक्स वगैरह वो पॉलीथीन में रख दिए, और ये स्वेटर वगैरह अलमारी में लगा के रख दूँगी। मैंने रख दिए कपड़े अपने। मैं लगाऊंगी फॉल। अगर आप फॉल लगाते हो तो इस तरीके से लगाओ, बिल्कुल भी झोल नहीं आती है। यानी फॉल की दोनों साइडों पे सिलाई लगाऊंगी। एक साइड तो लग गई, मैं इसी प्रकार दूसरी साइड भी फोल्ड कर लूँगी। अब नीचे की तरफ जो होती है उसे मैं सिलाई से सिल लूँगी। मैंने लगा ली इस पर सिलाई। मैंने सिलाई लगा ली है, ये सिलाई लग गई। मैं ऊपर को हाथ से फॉल लगाऊंगी। अगर बीच में से फॉल लगाना स्टार्ट करो तो बिल्कुल भी झोल नहीं आती है। जैसे मैं स्टार्ट कर रही हूँ अभी, बीचा बीच में से ऐसे कर लो साड़ी को, तो फॉल लगाओ। इस प्रकार बिल्कुल भी झोल नहीं आती है। मैं हमेशा ऐसे ही अपनी साड़ियों पर फॉल लगाती हूँ।
ऐसे साइड में जो है ना फॉल पलट के लगानी पड़ती है। फॉल की साइड साड़ी की तरफ से वो ढंग से लगती नहीं है, तो मैं ऐसे ही लगाती हूँ इसको पलट के। एक साइड की फॉल मेरी कंप्लीट हो गई है, जो आधी रह गई है और उसको लगाऊंगी। ये लग गई। यहाँ से कट कर दूंगी। अब लगाऊंगी मैं दूसरी साइड। देखो मैंने ये पलट ली, आधी जो रह गई है। अब इसको भी मैं ऐसे ही लगाऊंगी। इस प्रकार अगर आप फॉल लगाते हो तो बिल्कुल भी झोल नहीं आती है। कोई मैंने लगा ली है, थोड़ी सी अलग ही है, ये भी लग जाएगी अभी। मेरी फॉल कंप्लीट हो गई है। देखो बिल्कुल भी झोल नहीं आई है। अगर आप भी इसी तरीके से फॉल लगाते हो तो एक बार में अच्छे से लग जाती है। मैं बनाऊंगी दीपक वाली चाय। मेरी बड़ी बेटी है, उसे खांसी हो रही है, मैं उसके लिए चाय बना रही हूँ। अगर आपके बच्चों को भी खांसी हो, सर्दी हो, तो इस तरीके से चाय बनाओ। मैंने इसमें लौंग अदरक डालूंगी तो, क्योंकि बाहर जाएगी चाय पापा जी के लिए, तो बिन शुगर फ्री चाय बना रही हूँ अभी मैं। दूसरी गैस पर रख दूँगी मैं दीपक गरम करने के लिए। ये मेरा दीपक गरम हो रहा है, तब तक मैं पापा जी के लिए चाय कर रही हूँ। इसे मैंने एक दिन और दे दी थी ऐसे ही दीपक वाली चाय, उसकी सर्दी में आराम मिला है। आज भी फिर मैं इसी तरीके से दे रही हूँ इसे चाय। ये दीपक जो है ऑयल का हो रहा था, इसीलिए इसमें से ऑयल सा निकलता है। आग लग रही है दीपक में बार बार। एक और कप बाहर चाय मांग रहे हैं। और चीनी डाल दूँगी इसमें।
बाहर और मंगा रहे थे चाय, इसीलिए मैंने चांदी। अब डाल दूँगी मैं इसमें अजवाइन। अगर अजवाइन ये डालो तो ये सर्दी में बहुत फ़ायदे करती है, सर्दी खांसी में। अब मेरा हो गया दीपक गरम, मैं डाल दूँगी अब इसको चाय में। अच्छे से गरम कर लिया। देखो चाय खोल रही है, बहुत तेज़ खोलती है इससे चाय। इससे चाय में टेस्ट भी बढ़ता है। मैंने पी थी कल, बहुत टेस्टी लगी चाय। मैं इसके लिए छान लूँगी चाय। तो ये पी लेगी इस चाय को, तो सर्दी में थोड़ा उसे आराम मिल जाएगा। खांसी हो रही थी इसे बहुत तेज़, तो उसे आराम मिल गया। एक दिन और दे दी मैंने, एक दिन पहले। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय।